नमस्कार जय जगन्नाथ मु लवली सलोनी आपण समस्त को वेलकम टू माय चैनल। आज चलतु मुझे देखी आम घरे कौन कौन रोसे होता आउ केमती केमती होता। मेन कथा है दहीबराटी बनवा एत इजी नुहे ताको सर्व करके देवार खासियत किसी अलग थाए जे टेस्ट बढ़िया लगे। तादेहरे केमती गुगुनी पकेब केमती सेव पकेब सबूर स्टेप बाय स्टेप मुझे देखी ताकि परफेक्ट दहीबरा आपंकर हेब। तो चलतु आउ के डेरी चल बनइबा। तो ये रहा फर्स्ट दही पानी जोटा कि आम लास्ट रे पीबा और यहाँ है दहीबरा जोटा फ्रेश फ्रेश आम रेडी करथिलु। तापरे पानी भितर माने दही पानी भितर टिके न डुबे थे कहीं से सॉफ्ट हो जहाँकि आप देख पाँच केते बढ़िया कि सॉफ्ट हो छू छू का ही भांगी जाऊँगी। तापरे है सेव जोटा कि बहुत बढ़िया कि आम घरे ही रेडी करचु। और ये गाजर पियाज बीटरूट आ ओनियन टिकेना को काटिकिनी पियाज को काटिकिनी धनिया पत्र को काटिकिनी ताको भलसे आम गोले देछे जहाँकि आप देख पाँच लंबा लंबा कि काटछी। आउ सेवटा आम घरे ही रेडी करथिलु तो यहाँ बहुत ही रिफ्रेश लगे। और यहाँ है मेन तरकारी आलू मटर तरकारी जोटा कि मेन इम्पोर्टेंट रुहे गोटे दहीबरा बनवा को हेले या फिर दहीबरा सर्व करने को हेले। कार कार ओडिया स्टाइल दहीबरा भल लगे प्लीज कमेंट करके मत जनातु। एबे चलतु मुझे सर्व करके देखी केमती दहीबराटा आहरी डिलीशियस लगे। फर्स्ट आम गुगुनी और आलू तरकारी को दीटा को मिक्स कर दीजिए। मिक्स कर दे सारा पर आम ताको भलसे गोले गोले कि मु आलू तक बेसी काढ़ी दिए कहीं आलू मत बेसी भल लगे दहीबरा रे तो मु प्रायतः गुगुनी और आलूर तरकारी को सर्व करे। तापर आम तरकारी नहीं जाऊे दी तीन डंकीर तरकारी टी ना अधिका तरकारी मु निए कहीं मत भल लगे अधिका तरकारी ना अपन टिके ना कम करें बट तरकारीटा को अधिका रखिए जाकि आम जो दहीबरा नहीं था से भल से फ्लोटिंग करवा। ये देखु मु 5टा 6टा दहीबरा नहीं गली। तापरे आम जो पियाज फियाज जो काटले पियाज धनिया पत्र बीटरूट गाजर ये सब जो कटा होता लंबा लंबा कि ताको एबे पके नबा। अपन टिके ना को अधिका अधिका सब पकेबे तो फ्लेवरटा बहुत बढ़िया आसीबो। घरे बनइबार एटा ही बेनिफिट आप अधिका अधिका नहीं पारे। और मत सेव बहुत भल लगे तो मु सेवटा को बहुत अधिका कि नहीं सेवटा ना कम क्वांटिटी टिके ना नियंती और टिके ना तापर दही पानी या फिर जो लंका पानी जो थाए ताको पकेकिनी सर्व कर पारे। ना मुझे से जो तरकारी थी तार टिके ना को झोल को पकई दूचे और ता उपरे आम टिके ना को लंका खाइबार बहुत भल लगे आमको। आम घरे भी समस्ते लंका खाती तेणु टिके ना को लंका गुंड जदि आपण घरे लंका गुंड खाती ताले ये जगह को स्किप कर पारे। तो ये रहा आम दहीबरा एकदम रेडी। तो क्या भल लगे कमेंट करके जरूर बतातु और बतातु कि आपको मो वीडियोटी केमती लगुच। जो मैंने नुआ नुआ दहीबरा बनाऊँच से मैंने चाहे मो डिस्क्रिप्शन में शेयर कर दीजिए स्टेप बाय स्टेप केमती तरकारी बनाती केमती दहीबरा बनाती केमती गुगुनी बनाती सब जिनस। तो आप सेठू भी चेकआउट कर पारे। और मो चैनल टी को एमती लाइक शेयर सब्सक्राइब करूँ एमती ही सपोर्ट देखी था। थैंक यू नमस्कार जय जगन्नाथ।